हेलो फ्रेंड, गुड आफ्टरनून। मैं हूं साबिर, आप देख रहे हो साबिर ब्लॉग की मदद से। तो आज का ब्लॉग काफ़ी अच्छा होने वाला है क्योंकि हम जा रहे हैं पानी चलाने खेत में और आप लोग बस देखना, एंजॉय करना। तो चलो चलते हैं खेत के। ये देखो मेरा साइकिल। तो भाई लोग ये मेरा साइकिल है। बस देखो काम कर रहे हैं खेत को। देखो इधर आए हैं, इधर हमारा खेत है। भाई अभी तक पानी चलाने के लिए नहीं आए हैं। हम लोग ये आम तुरे हैं। इतना प्रयास करने के बाद कम से कम समझे भाई 20-25 ईंट मारे तब ये आम टूटा है और इनको हम जा रहे हैं खाने के लिए। आप लोग भी खाओगे? देखो ये काम हमारे यहाँ खा रहे हैं। ये देखो इनको भाई अभी तक आए नहीं है पानी चलाने के लिए। अभी आएंगे तो आप लोग को दिखलाएंगे पानी किस तरह चलता है। 2000 years later. तो भाई लोग फाइनली कॉल आ चुका, जा रहे हैं इंजन लाने। अभी लगभग 1-2 घंटे के बाद फोन आया इंजन लाने के लिए। पानी चल चुका है, जा रहे हैं इंजन लाने। देखो उधर इंजन है। तो भाई लोग अब खेत में जब इंजन चला जाए लगे पानी भी करता हम लोग देखते हैं। फाइनली गाइस खेत में पानी आने स्टार्ट हो चुका है। देखिए इधर पानी चल रहा है, इधर इधर भी। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।